तेरह साल में ममता जी बोलिए ममता जी ने छह साल में दो हजार छह में छब्बीस दिन का जो भूख हड़ताल की किसान आंदोलन के लिए किसानों के लिए सिंगूर में इसके लिए ही वो उसके ऊपर कम्पल्सन हुआ और तेरह साल में संसद में ये अमेंडमेंट बिल आया और पास हुआ नहीं। ये नहीं। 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 नहीं देखे देखे उसका इम्प्लीमेंटेशन अभी मोदी बाबू ने नहीं कर रहा है लेकिन बिल पास देखे कर, देखे कर, देखे कर देखे करने सका वो देखे करने का मजबूरी था उनका देखे देखे वो ममता दीदी की फास्टिंग मूवमेंट का प्रेशर हाँ दीदी से दीदी से बात दीदी दीदी इधर डालेवाल जी है किसानों की तरफ से हर एक बुजुर्ग और जूनियर सब लीडरशिप है ये बॉर्डर में हम आ चुके हैं खनौरी तो आप जरा बात कीजिए दीदी दीदी से बात कीजिए ये हमारी दीदी है ममता बंदोपाध्याय दीदी से बात ममता बहुत बहुत धन्यवाद ममता जी आपने प्रयास किया कि हमारे पास यहाँ पहुँचे आपके एम पी साहबान हम ये सोच ही रहे थे कि आपके पास हम अपनी डिमांड चार्ट भेजने के लिए हमारा प्रोग्राम बना था पिछले दिनों हमने प्रेस में भी ये बात बोली थी और आपने अच्छा किया है कि यहाँ पे आए हो बहुत बहुत धन्यवाद आपका और मैं ये सभी आपके एम पी को दिखा रहा हूँ जिस तरीके से जहाँ पे वो लड़के को गोली लगी शुभ कारण हमारा नौजवान शहीद हुआ या जहाँ पे और साथ साथ जो ट्रैक्टर वगैरह गाड़िया वगैरह तोड़ी गई थी वो भी मैं मतलब आपके एम पी साहबानों को सभी दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ हम वहीं पे ही हैं मौके पर हैं सब देख रहे हैं उसी उसी जगह पे हैं सभी आपके एम पी साहबान हमारे साथ हैं बहुत बहुत फिर से मैं कहूँगा आपका धन्यवाद तो आपने पहले बधाई देना चाहूँगी आप लोग बीजेपी इतना अच्छा चढ़ने का बात नहीं आप लोगों ने इतना मूवमेंट चलाया अभी भी चला रहा है। आपको बहुत सारे लोग मुखीद हुए हैं उसको गाड़ी नष्ट कर दिया है उसको प्रॉपर्टी नष्ट कर दिया है एक तो अंसा अच्छा किया है आप उसको कुछ नहीं दिया मैं आपको ये बात कहने के लिए भेजा है हमारा काम आए हमारा टीम का हमारा भी व्यक्ति बयालीस व्यक्ति है हम चाहते हैं कि आपका साथ में हम पूरा काम पे काम लड़ने चाहते हैं आपका जो जरूरत वॉट एवर इज एक्सपेक्टेशन, आपका जितना भी एक्सपेक्टेशन हमारे पास है आप हमारा पास रखिए मैं जितना भी कोशिश करेंगे हमारा गवर्नमेंट तो नहीं आए लेकिन ये गवर्नमेंट गड़बड़ है नड़बड़ है तो थैंक यू थैंक यू थैंक यू मैडम बहुत बहुत धन्यवाद आप হরিয়ানায় আন্দোলনরত কৃষকদের পাশে তৃণমূল কংগ্রেস সোমবার মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের নির্দেশে আন্দোলনরত কৃষকদের সঙ্গে হরিয়ানার সীমান্তে দেখা করতে গিয়েছিলেন পাঁচ সদস্যের প্রতিনিধি দল উপস্থিত ছিলেন রাজ্যসভার দলনেতা ডেরেক বায়েন রাজ্যসভার উপদলনেতা সাগরিকা ঘোষ সঙ্গে ছিলেন দোলা সেন মহম্মদ নাদিবুল হক সাকেদ গোখলে তৃণমূল নেতৃত্ব সেখানে গিয়ে জানান কৃষকদের দাবি আদায়ে তাদের পাশে থেকে নরেন্দ্র মোদী সরকারের বিরুদ্ধে সব রকম লড়াই করবেন তারা আন্দোলনরত কৃষকদের সঙ্গে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়কে ফোনে কথা বলিয়ে দেন কৃষকদের উদ্দেশ্যে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় জানান তাদের দাবি নিয়ে তৃণমূল সংসদে সরব হবে প্রসঙ্গত ফসলের ন্যূনতম সহায়ক মূল্য সহ একাধিক দাবিতে কৃষক আন্দোলন শুরু হয়েছে আন্দোলনে পঞ্জাব হরিয়ানার কৃষকেরা উত্তর উত্তরপ্রদেশের একাংশ কৃষক এই আন্দোলনকে সমর্থন করেছেন তবে এই প্রথম নয় এর আগেও কৃষক আন্দোলনকে সমর্থন জানিয়ে প্রতিনিধি দল পাঠিয়েছিল তৃণমূল কংগ্রেস উত্তরবঙ্গ সংবাদ